students, good morning. How are you all? I hope you all are fine and doing well at your home. Today in this video, we are going to learn Standard 6, Subject Social Studies and Chapter number 16, that is the Local Self-Government, and this is the second part, right? In the earlier video, we have already discussed that what is a local self-government, how we can divide it, and we have already discussed about Gram Panchayat. Okay, how it functions and everything we have already discussed, and still you have not seen that video, then go and watch the video so you can easily understand this upcoming topics. Okay, so we have already completed Gram Panchayat, and into that again we will do the quick revision that the head of the Gram Panchayat is called Sarpanch. Okay, simple head, but if we are talking about the administrative head or financial head, so we have Talati cum minister, right? So that is very important. Okay, head Sarpanch and administrative head, or we can say financial head, that is Talati cum minister. Now very important topic, Gram Sabha. Gram Panchayat ka formation ho gaya, Talati cum mantri jo hai wo appoint ho gaye, सरपंच है वो अपॉइंट हो गए, बट हाउ द ग्राम सभा, मतलब लोगों को कैसे सभा में इन्फॉर्म करना और कितने टाइम में कितनी होती है, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. सो इन जनरल लैंग्वेज, ग्राम सभा मीन्स टू कलेक्ट द विलेजर्स, विलेज मीटिंग इज लाइक लेजिस्लेटिव असेंबली. सो इन जनरल, इन लोकल वर्ड, वी कैन से इन ईजिएस्ट वर्ड, इफ यू वॉन्ट टू डिस्क्राइब ग्राम सभा, सो वॉट इज द मीनिंग ऑफ ग्राम सभा. सो द मीनिंग ऑफ ग्राम सभा मीन्स टू कलेक्ट द विलेजर्स, सारे विलेजर की एक सभा बुलाना, दैट इज ग्राम सभा. ओके, एंड दिस विलेज मीटिंग इज लाइक लेजिस्लेटिव असेंबली. यू नो वेरी वेल वी हैव लेजिस्लेटिव असेंबली, ओके, विच इज इन गांधीनगर. ओके, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इन द ओल्ड सिलेबस. Okay, and you will learn that same thing in the detail, okay, in 7th standard. So it is like legislative assembly, matlab jahan pe jo representatives hai, representatives, so they will sit and listen the problems of the villagers. All the elderly people of the village are considered as the member of the Gram Sabha. So who are considered as the member of the Gram Sabha? To elder people, those who are living in that particular village, so they are considered as the members of the Gram Sabha. All of them are supposed to remain present, have right to cast a vote and even to put a proposal. So aisa nahi hai ki khali wahan jaake sunna hai, no, they are like, they have the right to cast the vote. Kisko vote dena hai, they have that right to remain present. Definitely wo log hazir reh sakte hai, present reh sakte hai, give their vote and even to put the proposal, whatever the proposal are there, whatever the things are there, whatever their like requirements, they can put all the things in front of Gram Sabha, and even we can say Talati cum mantri, and even in front of the sarpanch. The Gram Panchayat is required to organize Gram Sabha at least twice a year. Very most important question, we can say the Gram Panchayat is required to organize Gram Sabha at least twice a year. Twice a year matlab two times per year mein compulsory two times aapko Gram Sabha arrange karni padegi. Three times karoge it's okay, compulsory two times, one time not accepted, three times it's okay, but maximum aapko kitni karni hai, at least twice in a year, मतलब टू टाइम्स को आपको ग्राम सभा कंपलसरी ऑर्गेनाइज करनी ही पड़ेगी. नाउ हु इज द चेयरमैन ऑफ द ग्राम सभा, क्योंकि जनरली जो भी मीटिंग होती है उसके प्रेसिडेंट या चेयरमैन होते हैं, सो डेफिनेटली सरपंच इज द चेयरमैन ऑफ द ग्राम सभा. व्हाई? बिकॉज ही इज द हेड ऑफ द ग्राम पंचायत, एंड विद द हेल्प ऑफ हिज लाइक पावर और हिज पोजिशन, ही बिकेम द चेयरमैन ऑफ द ग्राम सभा. मीटिंग ऑफ द ग्राम सभा इज कॉल्ड आफ्टर द प्रायर इन्फॉर्मेशन. प्रायर इन्फॉर्मेशन मतलब अर्ली इन्फॉर्मेशन, द इन्फॉर्मेशन वॉज लाइक इज ऑलरेडी गिवन. प्रायर इन्फॉर्मेशन आपको पहले ही बता दिया है, दैट सपोज दिस इज लाइक 10th December, तो पहले से अनाउंसमेंट होगा कि ऑन द 25th December द ग्राम सभा विल बी ऑर्गेनाइज, सो प्रायर इन्फॉर्मेशन शुड बी देयर.
Officers from taluka and district level remain present in this meeting. Along with them, the government employees of the village also remain present. Very important. कौन कौन से लोग जो है वो ग्राम सभा में मतलब प्रेजेंट रह सकते हैं. सो कंपल्सरी तालुका एंड इवन जो डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऑफिसर्स है. लेटर ऑन वी विल डिस्कस अबाउट TDO एंड DDO, तालुका डेवलपमेंट ऑफिसर, डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट ऑफिसर, इवन वी विल डिस्कस मामलतदार एंड ऑल दैट थिंग. तो जो तालुका एंड डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऑफिसर्स है, दे हैव टू कंपल्सरी बी प्रेजेंट इन द ऑफिस. एंड अलॉन्ग विद दैट ऑफिसर, इवन द गवर्नमेंट एम्प्लॉयज ऑफ द विलेज, जो विलेज में रहने वाले लोग हैं बट दे आर द गवर्नमेंट एम्प्लॉयज. फॉर एग्जाम्पल, कोई पुलिस है, कोई PI है, कोई PSI है, ओके, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज, टीचर है या कोई भी है विच इज़ कनेक्टेड विद द गवर्नमेंट, हु आर कनेक्टेड विद द गवर्नमेंट फील्ड, सो दे कैन रिमेन प्रेजेंट इन दैट ग्राम सभा. सो इट इज़ लाइक ओपन इन्विटेशन फॉर ऑल द विलेजर्स. Priority of development work to be done by the gram panchayat is decided. How to do the development work of the particular gram, so that is very important. Various problems of the village such as the village road, drinking water, cleanliness, light, education, health, etc. are discussed. So which are the things that will be discussed in the gram sabha? So various problems of villagers, jo bhi problems hai villagers ke, wo like village road, drinking water, cleanliness, light, education, health and everything will be discussed, okay, in the gram sabha. Each and every member of the gram panchayat should be aware and remain present in gram sabha. See, the members, those who are connected with the gram panchayat, so each and every member, we have already discussed that minimum 6 member and maximum minimum 8 members and maximum 16 members are there, and the strength is up to 500 to 25,000. So, ye 8 to 16 jitne bhi members hai, they have to compulsory remain present in the Gram Sabha. The village problems and development work should be discussed, then only transparent administration and the purpose of the Gram Sabha will be successful. See, transparent administration hona chahiye means it's like प्योर एडमिनिस्ट्रेशन वर्क. कोई भी जो इसको हम बोले ना कि घोटाले नहीं होने चाहिए, प्योर होना चाहिए. जहाँ पे आपको 1 lakh की ग्रांट मिली है, उसके सामने आपने सपोज यूज़ किए हैं 15,000 और ऑन पेपर आपने दिखा दिया 75,000. सो इट इज़ नॉट लाइक दैट. इट शुड बी द ट्रांसपेरेंट एडमिनिस्ट्रेशन एंड दैट इज़ अ मेन पर्पज ऑफ द ग्राम सभा. एंड वेन इट विल लाइक हैपन, सो इट विल बी सक्सेसफुल, राइट. सो दिस इज like the thing which is connected with Gram Sabha. Now again important topic, Samras Gram Panchayat. To Samras, ras matlab khane ka ras nahi hai, okay, don't get confused ki bhai ma'am you are talking about mango ras ya sugar cane ras. See what is Samras Gram Panchayat, let's see. When Gram Panchayat is constituted with the consent of all without any oppose, then in Gujarat this type of Gram Panchayat is called Samras Gram Panchayat. Means what happens, see, is constituted with the consent of all, मतलब लोग सारे लोगों, सपोज कि कोई मेंबर है, मिस्टर पटेल नाम के कोई मेंबर है एंड ही लाइक ही इज टेकिंग पार्ट इन द एंड ही वॉन्ट्स टू बी अ सरपंच ऑर लाइक दैट. तो गांव के सारे लोग एक भी अपोज किए बिना अगर मिस्टर पटेल सिलेक्ट हो जाते हैं, so that is called Samras Gram Panchayat. See later on the topics are given. This scheme was implemented in Gujarat by Gram Panchayat, Housing Development and Rural Development Department in October 2001 with the objectives of developing unity, cooperation, cooperation, harmony and integration among the village. So how this kind of scheme like was launched by the government or is launched by government. So what is the purpose? So to create the unity among the villagers, cooperation matlab sab ek dusre ko help kare, harmony मतलब सुसंगत, सब एक जो एक मिल के रहे, एंड इंटीग्रेशन अमोंग द पीपल. सो हाउ इट वॉज एप्लीकेबल एंड हु एप्लीकेबल दैट स्कीम, सो गुजरात स्टेट गवर्नमेंट गुजरात बाय ग्राम पंचायत, हाउसिंग डेवलपमेंट एंड रूरल डेवलपमेंट इन October 2001. मतलब फ्रॉम October 2001 ये जो समरस ग्राम पंचायत है उसकी जो स्कीम है वो अप्लाइड है. सो वॉट इज़ दैट, सी, इफ योर विलेज इज इन अ लाइक समरस ग्राम पंचायत, सो स्पेशल ग्रांट इज एलोटेड. If the Gram Panchayat became Samras, for example, all members including Sarpanch were women and elected unanimously. See, Samras Gram Panchayat ka exact meaning aapko diya hai ki all the members of the Sarpanch
ऑल द मेंबर्स इंक्लूडिंग सरपंच, हमने बोला कि मिनिमम 8 एंड मैक्सिमम 18 मेंबर्स आर देयर इन ग्राम पंचायत, तो ये मिनिमम 8 टू लेके 18 मेंबर्स और ऑल मेंबर्स एंड इंक्लूड सरपंच, ये जो सारे हैं वो क्या होने चाहिए, वुमन होनी चाहिए। तो ये जो स्पेशल ग्रांट होती है वो गवर्नमेंट देगी एंड इट इज़ कॉल्ड समरस। द ग्राम सभा डिसाइड हाउ टू यूटिलाइज द ग्रांट, और ग्राम सभा अगर सपोज आपको 1 लाख की ग्रांट मिली तो ये ग्रांट को कैसे यूज़ करें, ओके, विच इज़ डिसाइड बाई द ग्राम सभा। एज पर द डिसीजन ऑफ द ग्राम सभा दिस ग्रांट इज यूज फॉर द डेवलपमेंट वर्क एंड इट इज़ ओनली यूज फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द पर्टिकुलर विलेज। इफ ग्राम पंचायत बिकेम समरस कंटिन्यूअसली फॉर 4 times, सी 4 times अगर कोई विलेज जो है वो ग्राम पंचायत है वो समरस बनी, देन द गवर्नमेंट अलॉट्स अ स्पेशल ग्रांट, मतलब 4 years तक कंटिन्यूअस वही 4 times, नॉट 4 years, क्योंकि टाइम पीरियड हमने देखा 5 years, तो 5 into 4 करेंगे तो 20 years सेम प्रोसेस रही, आपका जो विलेज है वो समरस विलेज बना, तो गवर्नमेंट आपको और एक स्पेशल ग्रांट देगी। द गवर्नमेंट हैज़ अनाउंस्ड दिस स्कीम टू एंश्योर द विलेज पंचायत इलेक्शन डू नॉट क्रिएट अनहैप्पीनेस एक्साइटमेंट एंड इम्यूनिटी इन द विलेज। क्यों ऐसा अनाउंसमेंट हुआ, क्योंकि ऐसे तो नहीं कोई फ्री ऑफ चार्ज में ग्रांट दे देगा, वॉट इज़ अ पर्पज, कि कोई अनहैप्पीनेस नहीं हो, एक्साइटमेंट हो और सब एकजुट के रहे, दैट इज़ द मेन पर्पज बिहाइंड इट। Then come तालुका पंचायत, so तालुका पंचायत is at the second level after the ग्राम पंचायत in local self-government, we have already discussed ग्राम पंचायत, उसके ऊपर तालुका पंचायत और उसके ऊपर जो है वो district पंचायत। Now formation and composition, so the number of the seats of तालुका पंचायत are decided according to the ratio of the population, so according to the strength of the people जो ratio है वो decide होगा। There are minimum 16 and maximum 32 elected members in the Taluka Panchayat. See, Gram Panchayat ki hum log baat kare. So, we have 8 to 16. Okay, this one is minimum and maximum. And if we are talking about Taluka Panchayat, so minimum 16 and uske double 32. See, yahan pe dekho, double hi hai. 8 ke double 16, 30, 16 ke double 32. द सीट्स आर रिजर्व फॉर वुमन आउट ऑफ देम, तो ये जो 16 या तो 32 के बीच में जितनी भी सीट्स है, सो फ्रॉम इट सम ऑफ द सीट्स आर रिजर्व फॉर द वुमन। ओके, एक चीज़ याद रख लेना कि गुजरात गवर्नमेंट की हम लोग बात करें, सो फॉर वुमन दे वी हैव 50% ऑफ रिजर्वेशन। वोटर्स ऑफ दिस सीट इलेक्ट द मेंबर्स ऑफ द तालुका पंचायत, और जितने वोटर्स होंगे वो तालुका पंचायत के मेंबर्स को इलेक्ट करेंगे। President and Vice President of Taluka Panchayat are selected by the members on the basis of majority. So on the basis of majority, मतलब कितने agree है, majority से President और Vice President की election होगी। As well as from these elected members, Executive Committee, Social Justice Committee etc. are formed. मतलब हमने देखा कि 16 से 32 के बीच में members होंगे, और इसमें से जो इलेक्टेड मेंबर होंगे उसमें से क्या बनेगी, एग्जीक्यूटिव एंड जस्टिस कमिटी बनेगी। नाउ एडमिनिस्ट्रेशन, सो द एडमिनिस्ट्रेशन हेड ऑफ तालुका पंचायत इज कॉल्ड तालुका डेवलपमेंट ऑफिसर, दैट इज TDO। ग्राम पंचायत में हमने देखा था तलाटी कम मिनिस्टर, बट एट द तालुका लेवल वी हैव तालुका डेवलपमेंट ऑफिसर TDO, शॉर्ट फॉर्म इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, वॉट इज द फुल फॉर्म ऑफ TDO, सो तालुका डेवलपमेंट ऑफिसर। स्टेट गवर्नमेंट अपॉइंट्स हीम और हर, ही गेट्स द रिजोल्यूशन ऑफ तालुका पंचायत इम्प्लीमेंटेड, किस कौन उसको अपॉइंट करेगा, किसको, तालुका डेवलपमेंट ऑफिसर को, तो स्टेट गवर्नमेंट मीन्स गुजरात गवर्नमेंट जो है वो। ही सुपरवाइज ऑल द एम्प्लॉइज ऑफ तालुका पंचायत, तो वर्क क्या है TDO का, तो सुपरवाइज करना जितने भी एम्प्लॉइज तालुका पंचायत में है उन लोगों को। दे प्रिपेयर एनुअल बजट फॉर द तालुका पंचायत, ओके, सो ही और शी प्रिपेयर द एनुअल बजट फॉर तालुका पंचायत। देन फंक्शंस, सो टू प्रोवाइड हेल्थ एंड हाइजीन सर्विस, दैट इज कॉमन थिंग, टू कंट्रोल एपिडेमिक, एपिडेमिक मतलब जो भी बहुत ह्यूज बेस के ऊपर रोग होते हैं, या फॉर दैट, फॉर एग्जाम्पल इफ़ यू आर टॉकिंग तो COVID-19, दैट इज़ एपिडेमिक, तो वो पर्टिकुलर जो भी तालुका या तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ये सारा कंट्रोल करने की वर्क है उन लोगों का है। टू कंस्ट्रक्ट विलेज रोड्स एंड देयर मेंटेनेंस,
तो रोड को कंस्ट्रक्ट करके उनका मेंटेन करना, टू एस्टैब्लिश अ मैनेज प्राइमरी स्कूल्स, टू प्लान टू इम्प्रूव एग्रीकल्चर एट तालुका लेवल, तालुका लेवल पे जो एग्रीकल्चर है, फार्म है, उसको इम्प्रूव करना, टू प्रोवाइड असिस्टेंस फॉर द वुमन हेल्थर वेलफेयर, यूथ एक्टिविटीज एंड सोशल डेवलपमेंट. वुमन वेलफेयर मतलब उन लोगों के अपलिफ्टमेंट के लिए, डेवलपमेंट के लिए प्रोग्राम्स करना, यूथ एक्टिविटी मतलब जो भी यंगस्टर्स है उसके बीच में एक्टिविटीज़ करवाना, टू प्रोवाइड हेल्प एट द टाइम ऑफ फ्लड, फायर एंड अदर इमरजेंसीज, व्हेन देयर इज अ इमरजेंसी लाइक फ्लड, फायर और एनीथिंग, सो टू प्रोवाइड द हेल्प. देन तीर्थ ग्राम योजना, दैट इज स्कीम. सो तीर्थ ग्राम योजना वॉज इम्प्लीमेंटेड ऑन 21st January 2004-05 इन गुजरात. वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन इट वॉज इम्प्लीमेंटेड, सो 21st of July 2004-05. स्टेट गवर्नमेंट अलॉट्स ग्रांट टू सिलेक्टेड विलेजर्स अंडर दिस स्कीम. नो क्राइम शुड हैव हैपन इन द विलेज फॉर लास्ट 5 years. अगर आपके गांव में, विलेज में 5 years तक, मतलब लास्ट 5 years, सपोज 2011-15 में कोई इलेक्शन हुआ, तो 2020 मतलब 5 year के पीरियड में आपके विलेज में एक भी क्राइम होना नहीं चाहिए. तो आपके विलेज में क्राइम नहीं हुआ होगा लास्ट 5 year में, देन यू विल गेट द बेनिफिट ऑफ तीर्थ ग्राम योजना. सी, प्रोडक्शन, सेलिंग एंड कंजप्शन ऑफ नैरोटिक ड्रग्स शुड नॉट बी डन इन द विलेज. कोई भी ड्रग्स है, अल्कोहल है, या तो उसका प्रोडक्शन भी नहीं करना है, सेलिंग भी नहीं करना है, और कंजप्शन मतलब आपको छुपा के भी नहीं रखना है. क्लीनलीनेस शुड बी मेंटेन, आपका जो भी क्लीनलीनेस के भी जो स्टैंडर्ड्स है वो मेंटेन होने चाहिए. देयर शुड बी हाई रेट ऑफ गर्ल एजुकेशन एंड लोअर रेट ऑफ ड्रॉप आउट. जो गर्ल्स एजुकेशन है उसका जो रेशियो है वो हाई होना चाहिए, और ड्रॉप आउट मतलब कोई गर्ल्स है वो स्कूल छोड़ के चली जानी चाहिए नहीं. सो दीज आर द थिंग्स, और वो कैटेगरी में आप बिलोंग करोगे, देन यू विल गेट द प्रॉफिट ऑफ तीर्थ ग्राम योजना. अपार्ट फ्रॉम दिस, तीर्थ ग्राम इज चूजन ऑन द बेसिस ऑफ द क्राइटेरियाज ऑब्जेक्टिव ऑफ इट, टू प्रमोट म्यूचुअल हारमोनी, यूनिटी, ब्रदरहुड अमोंग द पीपल. क्या है उसका पर्पज, कि सब लोग एक साथ रहे, कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हो, ओके, ब्रदरहुड से रहे. देन पावन ग्राम योजना और स्कीम. सो नो क्राइम शुड बी हैपन एटलीस्ट इन द 3 year इन द विलेज, लाइक तीर्थ ग्राम स्कीम. गवर्नमेंट चूज सच विलेजेस एंड अलॉट ग्रांट अप टू 1 lakh रुपीज टू द विलेज. सी, इन तीर्थ ग्राम वी हैव नो क्राइम शुड बी ऑफ बिटवीन लास्ट 5 years, एंड हियर वी हैव लास्ट 3 years. और अगर आपका विलेज है वो पावन ग्राम योजना में सिलेक्ट हुआ, देन द गवर्नमेंट विल गिव द ग्रांट अप टू 1 lakh rupees. ओके, सो दैट इज दैट. आई होप इट इज क्लियर टू यू, बट स्टिल यू हैव एनी डाउट, सो यू कैन राइट इन कमेंट बॉक्स. आई विल ट्राई टू सॉल्व योर प्रॉब्लम्स एंड डाउट्स. एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो. हैव अ नाइस डे.